एलिंटस सिरप ये कॉम्बिनेशन ऑफ टू मेडिसिन है जिसको यूज किया जाता है ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। ये आपको कफ से राहत दिलाएगा। अगर आपके थ्रोट में इरिटेशन हो रही है, आपको छींक आ रही है, आपको रनिंग नोज की दिक्कत हो रही है या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आप इस सिरप को यूज कर सकते हैं। ये आपको 10 ml दिन में 3 बार लेना होगा। इसके साइड इफेक्ट है, आपको थोड़ी सी नींद आ सकती है, थोड़ा सा आलस आ सकता है, बस। ये मार्केट में आपको 135 रुपीज़ के MRP पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।